मर्सिडीज GLA 200 है, जिसका हम सस्पेंशन का काम कर रहे हैं फ्रेंड। इसका सस्पेंशन में प्रॉब्लम है, कार चलने में काफ़ी आवाज़ कर रहा था और इसका स्टीयरिंग तो लेफ्ट राइट करेंगे तो हार्ड हो रहा था। तो एक्चुअली इसको हमने चेक किया और अपने को जो प्रॉब्लम मिला फ्रेंड, जो कि यहाँ पर आप देख ही सकते हो, इसका सस्पेंशन हमने खोला हुआ है। तो एक तो इसका हमने शॉक अब्जॉर्बर खोला हुआ है और इसका लोअर आर्म तो यहाँ पर आप देख सकते हो, और इसका शॉक अब्जॉर्बर है। तो इसका जो ये माउंट है ना, यहाँ पे फट गया, जब देखो बैठ गया ये कैसा, इसके लिए ये जाके इस पर टच हो रहा है। तो इसके लिए अपना स्टीयरिंग टर्न हल्का हार्ड हो रहा है, कुछ ज़्यादा हार्ड नहीं, हल्का हार्ड हो रहा था। तो इसका दोनों शॉकों का माउंट यहाँ पे ख़राब हो गया, देख सकते हो फट गया ये। इसका शॉकों का माउंट दोनों रिप्लेस होएगा, शॉक सर्किट चेंज होएगा। शॉक अच्छे हैं, इसको हमने चेक किया है। और इसका ये लोअर आर्म है, इसका लोअर आर्म का ये बॉल जॉइंट ये ख़राब हो गया है, यहाँ पर देख सकते हो। तो इसके बूस ये फट गए हैं, इधर देख सकते हो पूरा फट गया है बूस, ये पूरा सब फट गया है। और यहाँ पर भी देख सकते हो कैसा बूस फटा हुआ है। तो इसमें अपने को इसका लोअर आर्म रिप्लेस करना पड़ेगा दोनों साइड का, और शॉक सर्किट और माउंट रिप्लेस करना पड़ेगा। और ये लेफ्ट साइड का भी हमने शॉक खोला हुआ है, देख सकते हो। तो उसी सस्पेंशन में यही काम करना है इसका, बाकी सारे चीज़ में ओके, हमने चेक किया हुआ है दोस्तों। इसका ये लोअर आर्म देख सकते हो, एक हमने ओपन किया अभी, एक पैकिंग में ही है, और इसे हम फिटिंग करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हो, इसका हमने शॉकअप भी इसमें फिटिंग कर दिया है, और इसका ये लोअर आर्म भी इसका हमने इधर फिटिंग कर दिया है, पुराना वाला उधर नीचे है, और इसका फिटिंग चालू इधर देख सकते हो। देख सकते हो इसका भी फाइनली बोर्ड तो फ्रेंड फाइनली इसका सस्पेंशन हमने कंप्लीट फिटिंग कर दिया कार। और फ्रेंड इसमें हमने सिर्फ सस्पेंशन में जो काम किया है, इसके अंदर लोअर आर्म रिप्लेस किया और शॉक माउंट किट रिप्लेस किया है, और बाकी सारे पार्ट्स इसमें अच्छे थे दोस्तों। तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।